डायसिस्टोल है, दोनों ही रिलैक्स करें, कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ केवल ब्लड का फिलिंग हो रहा है। इसके बाद 0.1 सेकेंड के लिए एट्रियल सिस्टोल होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगा, उसी में कॉन्ट्रैक्शन भी होगा, उसी में वो रिलैक्स भी हो जाएगा, लेकिन इस ड्यूरिंग अभी वेंट्रिकल डायसिस्टोल है। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, अब वापस से अब जो है एट्रिया जो होगा वो डायसिस्टोल होंगे और जो हमारा वेंट्रिकल है वो सिस्टोल होगा। जब वो सिस्टोल होना जैसे ही स्टार्ट होगा वैसे ही फर्स्ट साउंड हमको मिलता है इधर लब का। ठीक, इसके और जैसे ही वापस से ये कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट करेगा, ये हमारा वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट से रिलैक्स होना स्टार्ट करेगा, रिलैक्स होना स्टार्ट करेगा, हमें सेकेंड साउंड क्या मिलेगा, डब। ठीक है, हमें दोनों हार्ट साउंड हमने देख लिया, मिल गया। इसके बाद